हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। तो फिर से एक नए वीडियो पर आप सबका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कहीं से फ़ोन आता है तो आपको रिंगटोन सुनाई नहीं देती है, या आपके मोबाइल से आवाज़ गुम हो गया है तो उसे कैसे आने। तो हमारे चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ना। हुए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का सेटिंग खोल लेना है। जैसे ही सेटिंग खोलोगे तो आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको साउंड का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है। अगर आपके मोबाइल में ये कम है तो पूरा कर देना है। ये देखिए रिंगटोन का पूरा बना है, इसे ना हम बढ़ा सकते हैं ना घटा सकते हैं। तो इसी कारण ये अपन साइलेंट मोड, अगर आपको ये खुला है तो इसे बंद कर देना है। इसी से फ़ोन आता है तो आपको पता नहीं चलता है, तो इसे पूरा कर देना है। आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको, अगर आपको ये ऑप्शन दिख रहा है खुला हुआ डू नॉट डिस्टर्ब, तो इसे बंद कर देना है। अगर ये भी ऑप्शन आपको खुला हुआ दिख रहा है तो इसे भी बंद कर देना है। नीचे एक और आपको ऑप्शन दिख रहा है एडिशनल सेटिंग का, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करके आपको एक ऑप्शन दिख रहा है डायल पैड टोनेस का, ये ऑप्शन अगर आप बंद है तो उसे खोल देना है। और देख लीजिए हमारे मोबाइल में जैसे जैसे आप भी उसको खोल लेना है। और नीचे भी एक ऑप्शन दिख रहा है प्ले ऑडियो एट स्टार्टअप, यही मेन है। अगर ये बंद है तो आपको इसे खोल देना है। इतने सेटिंग करने के बाद आपके मोबाइल में अगर आवाज़ नहीं आ रहा है तो आपको अपने मोबाइल के ऑफ करने का बटन को दबाने रहना है। और यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है रोबोट, उस पर क्लिक कर देना है। इससे होता है क्या कि रीस्टार्ट मारा जाता है मोबाइल में वायरस उड़ जाता है और जो सेटिंग जैसा था वैसा ही हो जाता है। तो इससे आपका मोबाइल में आवाज़ आ जाएगा। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को करना लाइक एंड चैनल को कर देना सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।